और मुझे लगता है कि उन्होंने जो अपने भाव व्यक्त किए हैं, अभिव्यक्ति की है, वो कहीं न कहीं मुझे विश्वास है कि इस देश में आने वाला चुनाव है 2019 का, वो बहुत कुछ निर्भर करेगा कि हमारे प्रयागराज से क्या संदेश जाता है पूरे देश से पूरी दुनिया में। इसलिए आप लोगों को आगे बढ़ाते हुए मैं पुनः आमंत्रित करना चाहता हूँ आगरा के प्रधानी डॉक्टर ऋषि कपूर जी को एक बार जोरदार तालियों से बुलाया जाए।